क्या बारिश के दौरान मोबाइल पर बात करने से, बिजली गिरने से मौत हो सकती है? महाराष्ट्र के कोल्हापुर में ऐसा हुआ है। एक आरटीओ अधिकारी की मौत हो गई है। मोबाइल फोन में ये तस्वीर है आरटीओ अधिकारी प्रकाश पाटिल की। प्रकाश अब इस दुनिया में नहीं है। बारिश के दौरान मोबाइल पर बात करना उनकी जिंदगी पर भारी पड़ गया। हादसा महाराष्ट्र के कोल्हापुर में हुआ। आरटीओ अधिकारी प्रकाश पाटिल अपनी पत्नी और बेटी के साथ भूधरगढ़ किला घूमने निकले। बारिश हो रही थी। इसी दौरान प्रकाश के मोबाइल पर उनके दोस्त का फोन आया। प्रकाश मोबाइल पर बात करने लगे कि तभी आसमानी बिजली उन पर गिरी और उनकी मौके पर ही मौत हो गई। प्रकाश पाटिल की पत्नी और बेटी की जान बच गई है, लेकिन हादसे के बाद से दोनों सदमे में हैं। कोल्हापुर के यातायात विभाग में तैनात प्रकाश पाटिल नासिक के येवला के रहने वाले थे। 2 साल पहले ही उनकी पोस्टिंग कोल्हापुर हुई थी। बारिश के दौरान मोबाइल पर बात करना प्रकाश पाटिल के लिए मौत की वजह बन जाएगा, ये शायद ही किसी ने सोचा था। लेकिन ये हादसा सभी के लिए एक सबक है। अगर मौसम खराब हो, आसमान में बिजली कड़क रही हो और आप खुले आसमान के नीचे हो, तो कभी भी मोबाइल का इस्तेमाल ना करें। और ये दर्दनाक जो हादसा है, कई लोगों के लिए सबक भी है कि बारिश में मोबाइल पर बात ना करें।